अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल असील फार्मिंग। तो दोस्तों जैसा है जी, यानी कि अब नवंबर का महीना तो बिल्खुसूस अगर देखा जाए तो कल से स्टार्ट हो रहा है जी। बीमारियां भी मतलब कि आ रही हैं मुर्गों में। कौन कौन सी बीमारियां आ रही हैं, क्या कुछ है। तो जिस तरह अगर देखा जाए कि अब सर्दियों में मतलब कि ना सर्दियाँ तो स्टार्ट हो चुकी है जी अभी तक, यानी कि खुश्क सर्दी पड़ रही है, कोई मतलब कि ना बारिश वगैरह नहीं हुई। खुश्क सर्दी से मुराद जी आप लोग देख सकते हैं जी, जो मतलब कि ना दरख्तों के पेड़ पौधों के पत्ते हैं, इनके ऊपर धूल मिट्टी कितनी है। और हमारे ये आप लोग देख सकते हैं जी, पास ही इधर रोड भी है और ऊपर दरख्तों के ऊपर देख लें तो खुश्क सर्दी में अमूमन जी मुर्गों को इस तरह सांस की बीमारियाँ पड़ जाती हैं, यानी कि सांस की बीमारियाँ हो जाती है। जिस तरह अगर दोस्तों देख सकते हैं जी, इस मुर्गी को अब सांस की बीमारी यानी कि हो चुकी है। दाना वगैरह भी नहीं खा सकती है, यानी कि दाना वगैरह खाते हुए इस तरह ये आप लोग देख सकते हैं जी, मुँह खोल रही है बड़ी मतलब ना मुश्किल से, रेशे वगैरह की। तो इस तमाम चीज़ों का भी इलाज हमारे पास मौजूद है जी। क्या कुछ करना है तो जी, अगर इसका बर वक्त इलाज दोस्तों ना किया जाए ना, तो फिर हम यही होता है लास्ट में क्या ना कि जिस मुर्गे को या मुर्गी को या चूहे वगैरह को हो जाए ये बीमारी, तो फिर वो एक्सपायर ही हो जाता है जी, क्योंकि सांस बंद होने की वजह से। तो सांस की बीमारियों के इलाज किस तरीक़ेकार से किया जाता है, कौन सी मेडिसिन दी जाती है, क्या कुछ किया जाता है, वो आगे चल के मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो चल हाँ, तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं जी, यानी कि सांस की बीमारियों को अमूमन जो मुर्गियाँ वगैरह को हो जाए। अभी फ़िलहाल मुर्गी को दाना शाना दिया, ये हमारे घर की तो मुर्गी नहीं, ये मतलब कि ना एक दोस्त था वो लेके आया था। तो खैर इसको मतलब कि ना अभी सांस का जो मसला, तो उसमें हमने पहले तो क्या करना, पहले तो आप लोग ये देख सकते हैं जी, ये वाला एक सिरप है। तो इसके ऊपर खसूसियत आयात भी लिखी हैं जी, गाय भैंस भेड़ बकरी बड़े जानवरों के सांस की बीमारियाँ, मतलब कि सांस की जितनी बीमारियां वगैरह हो जाए वो सारा कुछ हमने इसमें करना है। तो ये जो मतलब है ना आप दोस्तों को मैं ठहरे अभी मैं दिखा भी देता हूँ। तो इतनी भी मतलब कि ना मेरे पास मतलब कि ना हर टाइम मौजूद रहती हैं जिस तरह की मेडिसन वगैरह, क्योंकि हमने मतलब कि बड़े जानवर भी रखे हुए, इस तरह की छोटी चीज़ें भी रखी हैं। तो ये मतलब कि ना अभी मैंने खोल के ना आप दोस्तों के सामने ही मतलब कि ना इस ये जो हमारे पास दूसरी है ना, तो ये ली कौन सी है, तो दोस्तों ये भी यही है। तो इसके अंदर अभी मौजूद है काफ़ी हद तक, ये आप लोग देख सकते हैं जी। इस तरह की बोतल वगैरह में डाली है, अमूमन ड्रॉपर में ना ख़राब हो जाती है या ज़्यादा मकदार में चली जाती है, तो उस हिसाब के साथ हमने अभी मुर्गी को देनी है। तो चले मुर्गी को अभी मैं पकड़ता हूँ, क्योंकि जिस अगर मुर्गी या परिंदे को सांस का मसला हो ना, उसे ज़्यादा पकड़ना भी नहीं चाहिए। बिल्ली के बच्चे भी माशाल्लाह से देख सकते हैं जी कितने बड़े हो गए, रोटी खाने के लिए आए में। तो अभी वैसे सर्दियाँ होने वाली हैं, इनका भी कुछ करना है। दोस्तों देख सकते हैं जी, यानी कि खुश्क सर्दी के नताइज। तो खुश्क सर्दी में अमूमन मुर्गों की तरह की बीमारियाँ हो जाती हैं जो छतों वगैरह के ऊपर रखी हुई हों। ये उस बंदे ने भी छत के ऊपर ही रखी थी, इस वजह से ना ये धूल मिट्टी की वजह से उसका, क्योंकि घर रोड के करीब है, तो धूल मिट्टी की वजह से ना ये इसका सारा ना मतलब कि ना हो चुका है जी। अभी ये आप लोग देख सकते हैं जी, खाया भी अभी से कुछ नहीं जा रहा है, कमज़ोर कितनी हो गई है, थोड़ा बहुत ही खाया है, ज़्यादा हम इसे पकड़ेंगे भी नहीं, क्योंकि ज़्यादा पकड़ने से मैं एक बात बता देता हूँ, जिस चीज़ को सांस का मसला हो ना वो एक्सपायर भी होने के उस पर होती है। तो चलें इसको दे देते हैं जी अभी थोड़ी सी। शिफा तो अल्लाह ताला की ज़ात है देने वाली, बकाया दोस्तों हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं हर परिंदे हर जानवर के ऊपर, चाहे हमारी ये बिल्ली के बच्चे हैं ये बीमार हो जाएं, चाहे हमारे पास जो जिंकू है वो भी बीमार हो जाए, हम भी उसी तरह से उसका ट्रीटमेंट करते हैं। ये आप लोग दूसरा देख सकते हैं जी, इनहेलर पंप है, यानी कि जो अमूमन मतलब कि ना किसी भी चीज़ को वो हो जाए, वो हाथ से ही निकल गया। तो पहले चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से मुर्गी को भी देना है 2 दफ़ा। देख लें तो इंशाल्लाह जी, अब हमने इसका इलाज कर दिया, आगे अल्लाह ताला की ज़ात है शिफा देने वाली। तो दोस्तों यही तरीक़ाकार होता है, ये वाली आप भी ले आएँ। ये आप देख सकते हैं जी, ओरल सोल्यूशन है ये, तो मुर्गियों की होती है, जानवरों की होती है, बड़े जानवरों की। इस तरह की अद्वियात इतनी को महंगी भी नहीं है, ये मैं आप दिखा देता हूँ। 150 की आपको इजीली वेटनरी के उधर से मिल जाएगी। और दूसरा ये पंप है इनहेलर, तो इनहेलर पंप की आप लोग देख सकते हैं जी, ये आप पंप ला के रख दें तो बकाया टंकी इस तरह की आप लोग ले आया करें। तो टंकी पिछले सीज़न तो काफ़ी इस्तेमाल हुआ था, तो इसी सीज़न में लेके आया था, एक मुर्गे को सांस का मसला बना था इस वजह से। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। इंशाल्लाह मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह। अपना ख्याल रखिए, अपनों के साथ रहिए, जहाँ भी रहिए खुश रहिए, आबाद रहिए। सर्दियाँ आने वाली हैं, अपने परिंदों का भी ख्याल रखें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान।